अगर आपका डॉग या कैट घर में बोर हो जाता है तो ये स्मार्ट डांसिंग बॉल आपके काफ़ी काम आ सकता है। ये कोई साधारण गेंद नहीं है, इसमें मोशन सेंसर दिया गया है जिसकी मदद से ये अपने आप घूमती और इधर उधर चलती है। जैसे ही आपका पेट इसके साथ खेलने की कोशिश करता है, गेंद की मूवमेंट उसका ध्यान अपनी तरफ खींचती है। आपका डॉग या कैट इसके पीछे दौड़ सकता है, इसे पकड़ने की कोशिश कर सकता है एंड खेलते खेलते थोड़ा एक्टिव भी रह सकता है। सबसे अच्छी बात यह है कि आपको हर समय अपने पेट के साथ खेलने के लिए मौजूद रहने की ज़रूरत नहीं पड़ती।